अरे यार। हेलो। हेलो। हाँ मालिक। हाँ, अरे मालिक, वो थोड़ा सा गलती हो गई। गलती हो गई, क्या हो गया? हाँ वो क्या है कि हेलो। हाँ हाँ, बोलो ना। थोड़ा मैं आया हूँ अपने सारू भाई के यहाँ, तो बाद में बात करूँ क्या? बाद में नहीं मालिक, वो नींद लग गई थी। आए? नींद लग गई थी मालिक, तो गाड़ी पलट गई है रास्ते में थोड़ा सा। क्या? आए। क्या बोल रहे हो? अरे मालिक, गाड़ी पलट गई है।